आज स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में बड़ोदा में पूर्वांचल लोकहित मंडल के द्वारा चौदह वर्ष से ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन होता है जो हिंदू ब्लड बैंक के साथ और डॉक्टर विजय सिंह के सहयोग से जो हर्सल हॉस्पिटल है जहां हम खड़े हैं चौदह वर्षों से एक ही जगह एक ही स्थान पे होते आ रहा है और इस तरह से हम गुजरात और बड़ौदा के लोगों की सेवा के भावना के साथ इस कैंप का आयोजन है? करते हैं ये प्रांतीय पूर्वांचल लोकहित मंडल है तो पर प्रांतीय समाज है लेकिन यहाँ गुजरात में हम अपने मन कर्म वचन के साथ यहाँ हैं तो इस हिसाब इस तरह से हम यहाँ के लोगों की सेवा के तरह देते हैं ब्लड कैंप भी करते हैं छठ पूजा का आयोजन करते हैं सरस्वती पूजा का आयोजन करते हैं मेडिकल कैंप की व्यवस्था करते हैं वृक्षारोपण की व्यवस्था करते हैं एक संसोई संस्था जो होती है उस तरह का कार्य हम करते हैं रहे। मैं राजू तिवारी महासचिव पूर्वांचल लोक हित मंडल ये हरेंद्र सिंह जी हैं अध्यक्ष हैं बाकी हमारे टीम के लोग हैं वर्षों से हम करते आ रहे हैं पूर्वांचल लोक हित मंडल कोरोना काल का समय हो चाहे बाढ़ पीड़ितों का समय हो जब बड़ोदा में बाढ़ आया था चार साल पहले हर तरह के मदद हम लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं और अभी जो आयोजन है ब्लड कैंप का आयोजन है शहर के सब गणमान्य लोग उपस्थित रहे हमारे अध्यक्ष जी विजय शाहजी महामंडलेश्वर अरविंद दास जी ऐसे गणमान्य लोग का आशीर्वाद हमें मिलता रहता है अभी तक हमने लगभग 600 सौ यूनिट क्रॉस हो रहे हैं अभी हमारे पास आधा एक आधा 30 मिनट 35 मिनट का टाइम 40 मिनट का और है तो हम जो अपना ही रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं जो पिछले साल हमारा साढ़े पाँच सौ उनसठ यूनिट का जो रिकॉर्ड था इस तरह अस्तु भारत माता की जय આજે પૂર્વાંચલ લોકિત મંડળ વડોદરા દ્વારા એક મેગા રક્તદાન કેમ્પનું આયોજન કરવામાં આવ્યું આ રક્તદાન કેમ્પ સવારના વહેલી સવારથી શરૂ થઈ અને અત્યારે અત્યારે સાડા પાંચ છ વાગ્યા સુધી ચાલ્યો છે અને ખૂબ મોટી સંખ્યામાં રક્તદાતાઓએ આ બાબતમાં રક્તદાન કરી અને પોતાના સમાજ માટે એક જે રક્તદાન માટેની જાગૃતતા છે એનું પ્રદર્શન કર્યું આ જ પ્રકારે પૂર્વાંચલ લોકહિત મંડળ દ્વારા વિવિધ નવીન કાર્યક્રમો સામાજિક કાર્યક્રમો થતા આવતા હોય છે તેમના પૂર્વાંચલ સમાજ માટેના ઘણા બધા ઉત્થાન માટેના પણ ઘણા કાર્યક્રમો થતા આવતા હોય છે ત્યારે આજે આ રક્તદાન શિબિરનું આયોજન કરવામાં આવ્યું એ બદલ પૂર્વાંચલ લોકહિત મંડળ વડોદરાના સમગ્ર હોદ્દેદારો અગ્રણીઓ અને પૂર્વાંચલ સમાજના તમામ દાતાઓને હું ખૂબ ખૂબ શુભેચ્છાઓને અભિનંદન પાઠું છું